तो ये है Asus ROG Strike Flare। ये Asus का सेकंड मोस्ट एक्सपेंसिव कीबोर्ड है। सबसे ज़्यादा एक्सपेंसिव ROG Claymore है राइट नाउ। सो यू कैन गेट दिस कीबोर्ड फॉर अराउंड 13,000 रुपीज़। ये एक फुली RGB मैकेनिकल कीबोर्ड है और काफ़ी सारे गेमिंग फीचर्स के साथ आता है। सो लेट्स टेक अ लुक व्हाट्स इनसाइड द बॉक्स। दिस इज आवर कीबोर्ड और हमको एक हैंड रेस्ट भी मिलता है। साथ में 4 की कैप्स मिलती है और एक की रिमूवल टूल, एक मैनुअल और हमको यहाँ पर एक एक्रेलिक की पीस मिलती है जिस पर आप अपने हिसाब से प्रिंटिंग वगैरह कर सकते हो और इसको अपना एक कस्टम कीबोर्ड बना सकते हो। तो ये है हमारा कीबोर्ड। काफ़ी हैवी है जिसकी वजह से काफ़ी प्रीमियम लगता है। बिल्ड क्वालिटी इज़ वेरी सॉलिड, यू कांट फ्लेक्स दिस इवन अ लिटिल बिट। बहुत रिजिड बिल्ड क्वालिटी है। बाहर से ये पूरा बिल्ड आपको जो मिलता है ये पूरी प्लास्टिक का बिल्ड मिलता है, लेकिन ये एक अच्छी क्वालिटी की प्लास्टिक की तरह ये लोग यूज़ कर रहे हैं और ये कुछ ड्यूल डिज़ाइन जो इसको एक काफ़ी अच्छा लुक देते हैं। इस कीबोर्ड का जो टोटल वेट है वो अराउंड 1 kg के आसपास में, मतलब कि काफ़ी भारी है। और इसका एक और मतलब होता है कि बाहर से भले से प्लास्टिक है बट आई एम प्रिटी मच कन्विंस दैट इसके अंदर आपको मेटल ज़रूर मिलेगा। ओवरऑल डिज़ाइन वाइज अगर हम बात करें तो काफ़ी अच्छी इधर कीबोर्ड की डिज़ाइन हमें दी गई है और मेरे हिसाब से वन ऑफ द बेस्ट लुकिंग कीबोर्ड्स है। टॉप साइड पर यू विल सी दैट देयर आर सम एक्स्ट्रा कीज़। तो ये जो कीज़ है ये मीडिया के लिए है और कुछ एक्स्ट्रा भी हमें दी गई है, मतलब कि कतई यूज़फुल कीज़ आपके सामने रखी हुई है। आपके LEDs कंट्रोल करने के लिए की है, आपके विंडोज़ को लॉक करने के लिए की है विच आर रियली यूजफुल वाइल गेमिंग, और म्यूज़िक वगैरह की भी कीज़ दी गई हैं। आपको यहाँ पर एक अजीब सी सिलेंड्रिकल व्हील मिलती है। तो ये एक्चुअली आपके पीसी की मेन वॉल्यूम को कंट्रोल करता है विच इज़ प्रीटी हैंडी। आपको भी पता होगा PUBG खेलने के लिए कितना यूजफुल है। राइट साइड पे ये कुछ इंटरेस्टिंग है ना, मतलब कतई सेक्सी लग रहा है। और ये देखो आप इसको निकाल सकते हो और फिर जो आपको दूसरा वाला दिया जाता है जिस पर कि हमें कुछ भी प्रिंटेड नहीं मिलता है, तो आप उस पर अपनी कस्टम प्रिंट या अपना कुछ भी एक चीज़ ऐड कर सकते हो अपने हिसाब से और इसको एक अपना कस्टम कीबोर्ड बना सकते हो। मतलब बेसिकली अगर आप एक यूट्यूबर हो ना तो आपके लिए बहुत फ़ायदे की चीज़ है। आप इस पर अपने चैनल का लोगो या फिर नेम स्टिक कर सकते हो विच विल लुक सीरियसली डोप ऑन योर सेटअप। यही छोटी छोटी चीज़ है जो हार्डवेयर को स्पेशल बनाती है। इफ़ यू टेक अ लुक ऑन द बैक साइड देयर आर सम गुड रबरिंग ऑन द बॉटम जो इसको काफ़ी स्टेबल रखता है। और ये जो इसके 2 स्टैंड ऑफ्स है काफ़ी अच्छी हाइट पर एडजस्ट हो सकते हैं जिस पर आपको एक काफ़ी अच्छा टाइपिंग एक्सपीरियंस मिल सकता है। और ये है हमारा हैंड रेस्ट। इसके बिना भी कीबोर्ड यूज़ करने में काफ़ी कंफर्टेबल है, बट अगर इसको लगा डाला ना तो मतलब कंफर्ट लेवल अलग, एकदम आसमान पार, मतलब अलग ही लेवल का कंफर्ट मिलता है। और ये किसी भी तरीके से अटैच नहीं है, बस ग्रेविटी बेस्ड है। हमको कीबोर्ड को इसके ऊपर बस रख देना है और ये इधर से फिर हिलेगा नहीं। इस कीबोर्ड में हमें लेफ्ट और राइट साइड पर अंडरग्लो मिलती है जो कि काफ़ी अच्छा लुक देती है इस कीबोर्ड को, और ये फुली RGB भी है विच इज़ रियली गुड। और अगर हम केबल की बात करते हैं तो यहाँ पर हमें जो केबल मिलता है वो पूरा ब्रेडेड केबल है और कतई जंबो साइज का है। ये केबल 2 मीटर का है और इसमें हमको 2 USB मिलती है, दोनों ही गोल्ड प्लेटेड USBs हैं। अब ये जो एक USB है ये आपके कीबोर्ड के लिए है, बट दूसरी कौन सी है भाई? तो मैं आपको बता दूं कि जो दूसरी वाली USB है वो आपके PC के बैक IO USB को आगे लेकर आ सकती है, मतलब कि आपके बैक IO पोर्ट को फ्रंट में आपके कीबोर्ड पर ला सकती है। मतलब कि आप अपने कीबोर्ड में ही अपना वायरलेस माउस या वायरलेस डोंगल या कोई भी तरीके की USB पेरिफेरल्स को आप यूज़ कर सकते हो विच इज़ रियली हैंडी इन माई ओपिनियन। मेरे हिसाब से तो ये हर कीबोर्ड्स में होना चाहिए। कौन बार बार एक्स्ट्रा पोर्ट्स के लिए बैक साइड में जाएगा? सही बात है क्या नहीं? दिस इज़ हाउ वी रोल माई फ्रेंड्स। इसको बोलते हैं जुगाड़ ऑन नेक्स्ट लेवल, कतई आग, फायर, समझ रहे हो? तो ये कीबोर्ड में आपको कई सारी कीज़ के ऑप्शन मिलते हैं। अभी जो मेरे पास मॉडल है ये चेरी MX रेड है, बाकी आपको इसमें और भी वेरिएशंस मिलते हैं, जैसे कि आप इसको ब्राउन में, ब्लैक में या फिर ब्लू में
तीनों की कलर में चूज कर सकते हो और तीनों का एक्सपीरियंस आपको अलग मिलेगा। तो मैं आपको एक साउंड सैंपल दिखा देता हूँ, तो देख लो और अपने हिसाब से जज कर लो। तो इस चेरी MX रेड की साउंड अलग है हमारी ब्लू स्विचेस से, विच इज एक्सपेक्टेड। और अगर आप दो स्विचेस यूज़ कर रहे हो तो आपको एक्चुअली बहुत फ़र्क मालूम पड़ेगा दोनों स्विचेस में। मैं पर्सनल यूज़ से बता रहा हूँ, मैंने ब्लू स्विचेस मेरे पास में है, वो ओरिजिनल ब्लू स्विचेस नहीं है लेकिन फिर भी वो भी लगभग ब्लू स्विचेस आप समझ सकते हो। तो इसकी साउंड और उसकी साउंड में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये वैसे भी ब्लू जितना साउंड नहीं करती है, ब्लू आर रियली क्लिकी एंड लाउड। दिस इज़ फॉर पीपल हु प्रीफर लेस साउंड बट कतई सेटिस्फाइंग क्लिक्स मिल जाएंगे आपको इसमें भी। मैं अभी 2 वीक से ये कीबोर्ड को यूज़ कर रहा हूँ, ज़्यादा कुछ तो नहीं बट थोड़ी स्क्रिप्टिंग लिख दिया इधर उधर, और क्या मतलब करते हैं भाई स्क्रिप्टिंग हम भी। भाई यूट्यूब पर बजे नहीं तल रहे, लेवल बढ़ चुका है लौंडे का। और थोड़ा टाइम निकाल कर फार क्राई 4, GTA 5, क्राइसिस 3, PUBG खेला है मैंने इस पे। एक्सपीरियंस वॉज सो फार रियली गुड। एंटी गोस्टिंग कीज़ है और साथ में आप इस कीबोर्ड पर माइक्रोस भी सेट कर सकते हो, विच इज़ रियली हैंडी फॉर प्रोफेशनल पीपल, मेरे जैसे प्रोफेशनल लोग, समझे। हाँ तो क्या भाई, प्रोफेशनल होने की कोशिश कर रहा हूँ, थोड़ा बहुत तो मतलब लेवल बढ़ाना है और ऊपर जाना है अभी। लेट्स टॉक अबाउट RGB। तो इसकी जो RGB है भाई बहुत ज़्यादा ब्राइट है। आपको इसमें 5 RGB के लेवल मिलते हैं। सो हियर आर सम ऑफ द इफेक्ट्स यू कैन यूज इन दिस कीबोर्ड। डिस्को देखना है, देन हियर वी गो। सो ये कीबोर्ड ऑरा सिंक के साथ आता है। आपको याद होगा मैंने कुछ दिन पहले Asus Gladius 2 वायरलेस गेमिंग माउस का रिव्यू किया था, जिसमें मैंने आपको Armory 2 सॉफ्टवेयर के बारे में बताया था। तो गेस व्हाट, आप वही सेम सॉफ्टवेयर को यूज़ करके इस कीबोर्ड को भी कंट्रोल कर सकते हो। इनफैक्ट आप जितने भी RGB प्रीफरेंस अपने सिस्टम में यूज़ कर रहे हो, आप उन सारे को एक साथ में सिंक कर सकते हो यूजिंग दैट ओनली सॉफ्टवेयर। मतलब कतई हाई लेवल का सिंक्रोनाइजेशन आप कर सकते हो सॉफ्टवेयर के साथ में। आप इस सॉफ्टवेयर में अपने सिस्टम के RGBs को काफ़ी अच्छी तरीके से मैनिपुलेट और कंट्रोल कर सकते हो। ओवरऑल सॉफ्टवेयर बहुत अच्छा है और काफ़ी अच्छा यूज़र इंटरफेस मुझे लगा इसमें, तो मैं आपको डेफिनेटली रिकमेंड करूंगा ये सॉफ्टवेयर भी। कीबोर्ड पर भी आप अपने कीबोर्ड की इफेक्ट चेंज कर सकते हो, बट सॉफ्टवेयर होना इज़ अ मच बेटर वे ऑफ डूइंग थिंग्स। ओवरऑल सॉफ्टवेयर बहुत ईजी है और कोई बच्चा भी इसे आसानी से चला सकता है। सो द कंक्लूजन देन, हाँ ये तो है कि थोड़ा एक्सपेंसिव साइड पर है ये कीबोर्ड, बट दिस इज हाउ आई थिंक द कीबोर्ड शुड बी मेड। आपको काफ़ी सारे सस्ते कीबोर्ड मिलेंगे, लेकिन आपको सस्ते कीबोर्ड में ये सारे फीचर्स नहीं मिलेंगे। आप इसे यूज़ करके प्रो तो नहीं बनोगे, बट डेफिनेटली आपको वो एक स्वीट हार्डवेयर स्पॉट मिल जाएगा। मतलब आप अपने हिसाब से स्विचेस चूज़ कर सकते हो, आप अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज़ कर सकते हो, इसके अपने RGBs वगैरह को कंट्रोल कर सकते हो, पूरे सिस्टम को सिंक कर सकते हो, और बिल्ड वाइज भी काफ़ी अच्छा है। एंड यू आर एक्चुअली गेटिंग टॉप ऑफ द लाइन स्पेसिफिकेशंस हियर। ऐसा नहीं कि मतलब कोई कीबोर्ड आएगा और इसको धक्का मार के निकाल देगा, नहीं। दिस इज बाय फार वन ऑफ द बेस्ट कीबोर्ड्स यू कैन बाय। सो मैं आपको बिल्कुल से एक रिकमेंड करता हूँ, ये कीबोर्ड यूज़ करके देखो, मतलब दिल खुश हो जाएगा। सो दिस वॉज माई टेक ऑन Asus ROG Strike Flare कीबोर्ड। कतई अच्छा कीबोर्ड है। सो आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे कुछ न्यू इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अलविदा, बाय गाइस।